हेलो मिस्टर सूरज, प्लीज पिक अप द कॉल। सूरज जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगी और बात नहीं हो पाएगी। सूरज जी, कोई आपको बहुत ही अर्जेंट कॉल किया है। आपके चाहने वाला का कॉल आया। सूरज जी, कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। आप किस काम में व्यस्त हैं सूरज जी? कृपया अपना फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर सूरज, प्लीज पिक अप द कॉल। आप जहां भी, कृपया अपना फ़ोन उठाइए सूरज जी और बात कीजिए।